नमस्कार दोस्तों, ज्ञान की बातें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको बताऊंगा कि छींक क्यों आती है। छींक सभी को आती है, यह अचानक आती है और इस पर कंट्रोल करना मुश्किल होता है। कुछ लोग छींक को अपशकुन मानते हैं। आइए जाने छींक क्यों आती है। नाक के अंदर का हिस्सा बहुत संवेदनशील होता है। कुछ बाहरी कण नाक में जाते हैं, सरसराहट महसूस होती है। जुकाम होने पर भी नाक में इसी प्रकार की सरसराहट होती है। यहाँ मौजूद नर्व सेल्स इसका संकेत दिमाग को भेजते हैं। दिमाग इसकी प्रतिक्रिया में चेहरे, गले और छाती की मांसपेशियों को सक्रिय कर देता है, जिसके फलस्वरूप ये सब मिलकर तूफान जैसी तेज हवा निकालकर बाहरी कणों को साफ कर देते हैं। यह क्रिया ही छींक होती है। छींक असल में प्रकृति का सफाई करने का एक तरीका है। इस प्रक्रिया में नाक में घुसने वाले बाहरी कणों की सफाई की जाती है। जिस तरह आंख झपकाने या सांस लेने की प्रक्रिया अपने आप चलती रहती है, पर हम चाहे तो कुछ समय के लिए इन पर कंट्रोल कर सकते हैं, उसी प्रकार छींक की क्रिया भी अपने आप होती है, पर कुछ हद तक इस पर कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन छींक को रोकना नहीं चाहिए। छींक आने के कई कारण हो सकते हैं। नाक में बाहरी कण का जाना, तापमान में अचानक आने वाली ठंडक, सर्दी जुकाम होने पर, वायरल इन्फेक्शन होने पर, एलर्जी के कारण। तो आज मैंने आपको बताया छींक क्यों आती है। अगर आप इसी तरह की ज्ञानवर्धक जानकारियाँ जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल ज्ञान की बातें को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।